करता हूँ सब दोस्त खैर व आफिया से होंगे। व्यवहार आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर नादर हुसैन नादर बलोच कोट फॉर्म डेरा गाजी खान से। बेसिकल आज आप दोस्तों को 15 बकरों का सेट दिखा रहा हूँ। सभी मेल 2022 की कुर्बानी के लिए सेट अनमोल और नायाब माशाल्लाह। इस 15 में से एक बकरा सिंगू में है, बाकी सभी बकरे मोने और बगैर सिंगू में अल्हम्दुलिल्लाह। चला फिरा के एक एक अलग अलग आप दोस्तों को दिखाएंगे। आप वीडियो को मुकम्मल देखें, वीडियो आप एंड तक देखें, मज़ा आएगा आप दोस्तों को हमारी वीडियो देखने में और हमारे जानवर देखने में। सब चारे में ये हमने डाला हुआ है मकई का चारा। इससे पहले हमने भूसा और चौकर मैक्स करके वो नाश्ते के टाइम दिया था। और ये देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त खूबसूरत अनमोल चीज़ें, ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए 2022 की कुर्बानी के लिए बिल्कुल 2 दांत रहेंगे इंशाल्लाह। कुर्बानी से 2-2.5 माह पहले 2 दांत ही हो जाएंगे। एज इनकी 8 से लेकर 8.5 माह इनकी एज है 8 से लेकर 8.5 माह। और इनका वज़न भी आप दोस्तों के साथ मैं शेयर करूंगा कि 28, 30, 32, 35 के जी तक इनका लाइफ वेट है। लाइफ वेट 28, 30, 32, 35 के जी तक। एज 8 से लेकर 8.5 महीने अल्हम्दुलिल्लाह 2022 की कुर्बानी के लिए ज़बरदस्त एक बकरा सिंगू में, और वो भी गुलाबी तोता नाक में तोता शेप माशाल्लाह। ये देखिए इनकी कानों की लेंथ देखिए। और अब आपको मैं चला फिरा के दिखाता हूँ। आप वीडियो को लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा, कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। अल्हम्दुलिल्लाह आपको गुलाबी बकरियाँ न्यू फार्म के लिए मिलेंगी, प्रेगनेंट बच्चों वाली वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह पट्ठे। और आपको 2021 की 22 की कुर्बानी के लिए आला नस्ल के बकरे मिलेंगे, और गुलाबी वाइट और गुलाबी अबलग बीतल शराप्रेंट नागरा वगैरह। और इंतहाई मुनासिब दाम इनकी प्राइस होगी। प्राइस भी आप दोस्तों के साथ मैं शेयर करता हूं। और ये देखिए मैले कुचेला है। अब हमने नहलाया नहीं, ना ही जेवर पहनाया है। और मैं इनको नहलाता तो मज़ीद भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे नज़र आते। तो अल्हम्दुलिल्लाह वैसे भी इनमें कोई कमी पेशी नहीं है। ज़बरदस्त बकरे और वीआईपी बकरे, पाँव से लेकर सार की चोटी तक ऐब नुकुस से पाक है, बेऐब हैं, बेदाग हैं। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह इसे कहते हैं माशाल्लाह शौक़। और ये रिज़्क़ रखना वैसे भी सुन्नत है, सवाब है, ये सुन्नत नबवी अल्हम्दुलिल्लाह। जितने भी पैगंबर गुजर चुके अल्हम्दुलिल्लाह, सभी पैगंबरों ने, सभी नबियों ने अल्हम्दुलिल्लाह इस काम को अपनाया है और बड़े ही शौक़ से अपनाया अल्हम्दुलिल्लाह। आप भी इस काम को तरजीह दें अल्हम्दुलिल्लाह। और भेड़ बकरियाँ सामने उसमें बहुत ही एक मुनाफा है। और जब आपके पास भेड़ बकरी होगी तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको हकीकत कहता हूँ कि आपकी गुर्बत का भी खात्मा होगा और आपको गैबाना रिज़्क़ भी मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त अनमोल नायाब चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह आपको नादर बलोच गोट फार्म पे इंतहाई मुनासिब दामों में मिलेंगे। और ये पाकिस्तान का वहद गोट फार्म है जो अपने ही ज़ाती जानवर दिखाता है, अपने फार्म से ही दिखाता है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके बाद आपको फ़ीमेल भी दिखाता हूँ, आप वीडियो को मुकम्मल देखें। अल्हम्दुलिल्लाह खुराक में हम क्या खिलाते हैं, सब चारे में आजकल मकई का चारा और दरख्त की टिंगियाँ वगैरह जंतर भी दे रहे हैं। जंतर अब तो हमारे पास ख़त्म होने वाला है, तो जिसकी वजह से हम थोड़ा सा मकई दे रहे हैं। और बाकी जो दे रहे हैं हम इन्हें वो दरख्त की टिंगियाँ वगैरह खिला रहे हैं, बड़े शौक़ से खाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और भूसा वगैरह भी खिलाते हैं इन्हें। और ये देखिए गंदम भी खिलाते हैं, और बनोला वाली खाल भी हम इन्हें खिलाते हैं, बड़े शौक़ से खाते हैं। बनोला वाली खाल से इनका पेट खुलता है। और जो गंदम है, आप आजकल गंदम डालें तो खुश्क गंदम डालें, उसमें यह है कि उससे साथ हाजमा भी अच्छा होता है, उससे वेट भी बढ़ता है जानवर का माशाल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और अनमोल वीआईपी चीज़ें, एक्टिव जानवर अल्हम्दुलिल्लाह। और जो आप दोस्तों के साथ मैं प्राइस शेयर कर रहा हूँ वो इंतहाई मुनासिब दाम होंगे। आपको मज़ा आएगा मेरी वीडियो देखने में और मेरे जानवर देखने में। 27,000 फ़ी पार के हिसाब से एज 8 से लेकर 8.5 और 9 महीने। एज 8, 8.5, 9 महीने, वेट 28, 30, 32, 35 kg। इंशाल्लाह ये कुर्बानी से 2 माह पहले ये 2 दांत हो जाएंगे। जिस दोस्त को चाहिए पूरा सेट अल्हम्दुलिल्लाह प्राइस 27,000 फ़ी पार के हिसाब से। टोटल ये 15 दाने। और ये देखिए माशाल्लाह
ना इसमें कांजे है, ना शीमेल है, ना किसी किस्म का इसमें कोई पूरे सेट में कोई नुक्स है। और ये देखिए इनके माशाल्लाह टपूरे वगैरह भी आपको दिखाते हैं। और ये देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त ब्रीडर टाइप में माशाल्लाह अच्छे बकरे और इंतहाई मुनासिब दाम। जो रकम बताइए आपको वो इंतहाई मुनासिब दाम। आप दोस्तों को जनूबी पंजाब डेरा गाजी खान और राजनपुर के अलबत्ता जितने भी मंडी हर मंडी का विज़िट कराते रहते हैं, वहाँ का रेट प्राइस वगैरह आप सुनते रहते हैं। जो आज आप दोस्तों के साथ मैंने प्राइस शेयर की है वो इंतहाई मुनासिब दाम। इस तरह के अल्हम्दुलिल्लाह बकरे मंडियों पे आप चले जाएं, मैं आपको हकीकत कहता हूं कि आपको वहां से कमो पेश 32-35 हज़ार में फ़ी बकरा मिलेगा। कमो पेश आगे जो रेट मांगेंगे तकरीबन 45 से 50 हज़ार। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ आप दोस्तों की मोहब्बतें बांटी जा रही हैं। और ये वहद गोट फार्म है जहाँ पे आपको अच्छे जानवर मिलेंगे, सस्ते जानवर मिलेंगे, किसी किस्म का धोखा फ्रॉड नहीं होगा। नादर बलोच गोट फार्म हक सच पे मबनी है, किसी किस्म का धोखा फ्रॉड नहीं होगा। पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर की हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही एक ज़बरदस्त माशाल्लाह अनमोल चीज़ें। देखना भी सवाब, पालना भी सवाब, रखना भी सवाब। और ये देखिए ये अपनी तारीफ खुद आप ही हैं, ये माशाल्लाह गुलाबी। इनकी हर शहर पाकिस्तान के हर शहर में अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को शौक़ है इस चीज़ रखने का अल्हम्दुलिल्लाह, और ऐसे नायाब बकरे रखने का। आप ज़रूर मेरे फार्म का विज़िट करें। अल्हम्दुलिल्लाह आपको मंडियों की निस्बत, दूसरे फार्मों की निस्बत आपको यहाँ पे अच्छे मिलेंगे, सस्ते मिलेंगे नादर बलोच गोट फार्म पे। और ये देखिए माशाल्लाह अलग अलग में एक एक जानवर करके आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए माशाल्लाह नाज़ो नखरा देखिए खूबसूरत, एक एक करके दिखाते। अब आपको अलग करके दिखाते हैं एक एक जानवर अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए नंबर 1, ये देख रहे हो माशाल्लाह पाँव से लेकर सार की चोटी तक ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहा हूँ। ये देखें नंबर 2 पे शराबी आंखें माशाल्लाह, होंठ गुलाबी ज़बरदस्त गुलाबी कानों में। नंबर 2, नंबर 3 ये देखिए इन झालरें देखिए, फेस देखिए बहुत खुलने वाली माशाल्लाह ज़बरदस्त एक्टिव जानवर। और ये देखिए यहाँ पे प्रिंट है और कुछ ज़ख़म वगैरह नहीं है, ये देख रहे हैं प्रिंट है सिर्फ, छोड़ दें। नंबर 3 और नंबर 4, नंबर 5, नंबर 6 इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए, छोड़ दें। और ये देखिए माशाल्लाह अनमोल चीज़ें, ज़बरदस्त चीज़ें। और ये देखिए यहाँ पे सारे खूबसूरत दूसरे बाड़े में जो नज़र आ रहे हैं आपको जानवर, ये फ़ीमेल है। और ये देखिए इसकी झालरें देखिए माशाल्लाह, और बहुत ही एक ज़बरदस्त नॉर्मल कंबल में ये देखिए इतने खुलने वाली चीज़ें, एक्टिव चीज़ें माशाल्लाह। और ये भी देखिए, और ये सिंगों में जो एक दाना था वो देखिए माशाल्लाह। अब ये देखिए ज़बरदस्त, और ये 1 माशाल्लाह एक से बढ़कर एक, टोटल 15 का पीस। मैं उम्मीद करता हूँ हमारे जानवर, हमारी वीडियो, मेरी बातें आप दोस्तों को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर मेरी वीडियो आप दोस्तों को अच्छी लगे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल नादर बलोच गोट फार्म को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर प्रेस करें, ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो बआसानी बसूलत आप दोस्तों मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। तो इस वक्त मैं आप दोस्तों से इजाज़त चाहूँगा, इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी तो जल्द अगली वीडियो में आप दोस्तों के साथ हूँगा। इस वक्त दीजिए इजाज़त, अपने ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिए। ओके अल्लाह हाफिज़। नादर बलोच गोट फार्म।